दोस्तों यहाँ पर एक चिड़िया एक कीड़े को देखकर जैसे ही उसको अपना शिकार बनाना चाहती है वो खुद एक सांप का शिकार बन जाती है। आखिर उसके साथ ऐसा क्यों हुआ और कैसे हुआ, इसको जानने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों वो एक सांप का पूंछ होता है जो एक कीड़े की बनावट जैसा होता है। चिड़िया उसे कीड़ा समझकर जैसे ही खाने जाती है सांप उस पर फुर्ती से हमला कर देता है।